बदलापूर या ठिकाणी दोन चिमुकल्यांवर लैंगिक अत्याचार केल्याची माणुसकीला काळेमा फासल्याची घटना उघड झाली या मागणीसाठी पारद पोलीस ठाण्यात वालसावंगी पारद धावडा शेलूद येथील सर्वधर्मीय सर्वपक्षीय शेकडो ग्रामस्थांच्या उपस्थितीत केंद्रीय पत्रकार संघ आणि ठाण्यात आणि पारद गावातील शाळेतील मुलींनी निषेध निवेदन मुख्यमंत्री यांना सहाय्यक पोलीस निरीक्षक वैशाली पवार यांच्यामार्फत देण्यात आले दरम्यान राज्यातील विविध शहरात सध्या महिलांवरील घडत असलेल्या अत्याचाराच्या घटना वाढत असून हे रोखण्यासाठी राज्य शासनाने कडक कायदा करावा जेणेकरून कायद्याचा धाक राहील आणि या लाजीरवान्या घटना कमी होतील अशी मागणी करण्यात आली यावेळी प्राध्यापक संग्रामराजे देशमुख लोकसागरचे केशव पाटील जंजाळ पत्रकार विशाल औसार मौलाना हाफिज खलील यांनी भाषणातून या घटनेबाबत निषेध व्यक्त केला शाळकरी मुलींनी देखील या आरोपींवर कठोर कारवाई करण्याची मागणी केली यावेळी वालसावंगी पारदसह परिसरातील शेकडो युवक ग्रामस्थ पत्रकार बांधव उपस्थित होते यावेळी सूत्रसंचालन पत्रकार विकास लोखंडे यांनी केले तर आभार पत्रकार सागर देशमुख यांनी मानले दरम्यान निवेदन देतेवेळी उपस्थित शेकडो युवक ग्रामस्थांनी महिलांच्या सुरक्षिततेची शपथ घेतली आपण कुणाकडे वेगळ्या नजरेने न बघता आई बहीण लेख म्हणून महिलांकडे बघण्याचा दृष्टिकोन ठेवू कुणी छेड काढत असेल तर त्या स्त्रीच्या मदतीला जात जात पात धर्म न बघता धावून जाऊ असे या शब्दीत नमूद करण्यात आले उपस्थित सभी भाई बहिनकी ती जित घटना निषेध करता और इसके साथ साथ एक हूं जैसे कि सारी चीज़ें सर ने बता दी कि फास्ट फास्ट ट्रैक कोर्ट में इसका ये होना चाहिए सऊदी अरबिया परमानें आठ आठ दिन के अंदर आठ दिन के अंदर ज़्यादा दिन उनको बिरयानी नहीं खिलाना ज़्यादा दिन बत्तीस साल मामूली बात है बत्तीस साल खिला रहे हैं उनको आठ दिन के अंदर उनको है तो फांसी की सजा दे देना चाहिए और चौक में देना चाहिए ताकि लोगों को उसका तो सबक भी मिले और इसके साथ साथ मैं आपसे एक और अपील करना चाहता हूँ कि ठीक है बाहर हो दूसरी तरफ हो क्या हमसे हमारी बहनें सुरक्षित हैं इसके लिए हमको भी अपने आप पे शपथ लेना चाहिए, दिल्बा, दिल्बा क्या, चाहिए। क्या हम भी किसी किसी बहन को दूसरी औरत को गलत नजर से नहीं देखेंगे इसलिए हमको भी जन जागृति की जरूरत जरूरत है सरकार अपना काम तो करेगी इससे कोई ये नहीं है और करना भी चाहिए और करना ही पड़ेगा उनको अगर हमारी बहनें हमारी माए अगर सुरक्षित नहीं है तो फिर सरकार किस काम की है सरकार को यह काम करना ही पड़ेगा लेकिन इसके साथ साथ हमको सरकार का सहकार्य भी करना पड़ेगा सरकार की मदद भी करना पड़ेगी जन जागरूकती खुद अपने आप में पैदा करनी पड़ेगी कि मेरे से मेरे गांव में मेरे शहर में मेरे इलाके में कोई औरत को गलती से भी नजर नहीं दौड़नी चाहिए उस पर मेरी नज़र दूसरों पर नहीं पड़ना चाहिए मैं किसी लड़की पर किसी औरत पर गलत नजर नहीं डालूंगा ऐसी शपथ हम सबको लेना पड़ेगी और ये जन जागृति कहाँ से शुरू इसकी जरूरत नहीं हमको अपने पास से शुरू करनी पड़ेगी कि मैं मेरी तरफ से किसी भी औरत को गलत नजर से नहीं देखूंगा क्या आप लोग इसके लिए तैयार है? हैं तैयार है आप लोग अपन शपथ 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 अभी अभी लो यहीं से यानी जो हमें जन जागृति शुरू करना है यहीं से शुरू करना पड़ेगा ताकि पूरे देश में इसका पैगाम जाए प्रतिनिधि मजहर खान पठान एन न्यूज मराठी भोकरदान जालना